हेलो गाइस, वंस अगेन वेलकम बैक अगेन ऑन माय चैनल अनिल आर्मी राइडर। तो सब लोगों का स्वागत है मेरे चैनल के अंदर। आशा करता हूं कि आप लोग अपने घर पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। आज मैं आपको बताऊंगा अगर आपकी बाइक के अंदर भी कहीं प्रॉब्लम आ रही है, चेन के अंदर अगर कट कट की आवाज़ आ रही है तो उस चीज़ को कैसे आपने ठीक करना, उस आवाज़ को कैसे ठीक करना, तो सारी इस वीडियो के अंदर कवर करूँगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, अच्छे लगे तो लोगों के साथ जरूर शेयर कर दें। ठीक है, नीचे हम यहाँ पर गेयर है, गेयर में डाल देते हैं। ठीक है, अभी देख सकते हैं आप कुछ नॉइज़ वगैरह आ रही है इसके अंदर, थोड़ी बहुत आपको दिखाता हूँ। कट कट की आवाज़ आ रही है जल्दी। ये देखो कट कट की कुछ आवाज़ आ रही है थोड़ी। आप लोगों को अगर नज़र आ रही है तो ठीक है। तो इस आवाज़ को आज हम दूर करेंगे और आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाएंगे कैसे इसको ओपन करना है, कैसे नहीं, सारा चीज़ मैं यहाँ पर कवर करूँगा। ओपन करेंगे ये जो इसका कवर है इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पर आप 8 नंबर की लग जाएगी, कोई भी आप स्पैनर लगा देना 8 नंबर का जो आपके पास है। अगर ये वाला है तो आप ये भी लगा सकते हो, जो ये वाला पड़ा हुआ है तो ये वाला भी आप यूज़ सकते हो। ठीक है, इसको आपने लगाना है। ये छोटे वाला है, इससे बड़े वाला आपको चाहिए थोड़ा सा। ठीक है, जो इसमें लग जाए यानी कि 10 का पाना जो आपको लगेगा यहाँ पर 10 mm, ये देख सकते हैं आप। ठीक है, 10 mm का लगेगा। इसको आपने इसमें यहाँ पर ऐसे करके लगाना है और इसको ओपन करना है। ठीक है, तो गाइस आपने इसको ऐसे करके ओपन कर लेना है। एक ये है और एक ये नीचे एक नट रहेगा। यामा फेजर 2.0 वर्जन है, नया वाला जो है 2015 मॉडल का है, जो 2015 में लॉन्च हुआ था, तो वो वाला मॉडल है। इस सारे इन दोनों स्क्रू को आपने ओपन कर लेना है। ठीक है, यहाँ से ओपन कर लेना है, इसको भी और इसको भी, दोनों को अपने ओपन करना है। ठीक है, पाना से अपने ओपन कर लेना है इसको। 10 नंबर का लगेगा। ठीक है, 10 नंबर के पाना के साथ इसको अपने ओपन कर लेना है और ऊपर वाले को भी नट पैसे निकाल लेना है। ठीक है, इसको और इस कवर को आपने ऐसे आउट कर लेना है। ठीक है, ये कवर देखो सबका आउट हो गया। देखो इसके अंदर कितना गंदगी है, इसको भी हम साफ़ करेंगे। ठीक है, फर्स्टली ये आपका जो है यहाँ पर जो है क्रैंक है, छोटे वाला एक क्रैंक है और पीछे जो है चेन का जो है बड़ा क्रैंक रहता है। ठीक है, तो अभी हम इस चेन को यहाँ से ओपन करेंगे। फर्स्टली अब क्या करना है, आपने इसको ओपन करने के लिए ये वाले नट को आपने ओपन करना है। इस वाले नट को खोल लेना है, जिसमें कि आपकी 8 नंबर की, इसमें आपका ये वाला जो पाना है 8 नंबर का, ये वाला लगेगा 8 नंबर का। ये देखो ये 8 नंबर का पाना इसमें लगा देना आपने। ठीक है, और इसको आपने घुमा देना है। ठीक है, जो है टायर का जो आपने इसको ओपन कर लेना है यहाँ से। ठीक है, रॉड निकाल देनी है बाहर जो इसमें लगी होती है, रॉड बाहर खींच लेनी है आपने नट खोल के उधर का। ठीक है, ये मैंने खोल दी है। ठीक है, इसके बाद अब मैं इस टायर को अलग कर लूँगा। यहाँ से टायर अलग हो जाएगा और चेन जो है इसका जो चेन है अलग हो जाएगी। टायर को बाहर निकाल लूँगी। ठीक है, सो गाइस अभी 4 नट खोल के हमने जो है इसको अलग कर लिया। यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, हम ना इसका जो मडगार्ड है इसको हमने अलग कर लिया। यहाँ से 4 नट खोल दिए इसके, एक इधर, एक इधर, एक आगे उस साइड और एक इस साइड। ठीक है, 4 नट हैं, चारों खोल देंगे हम। खोलने के बाद क्या करना है, हमने इसको टायर को बाहर नहीं खींच लेंगे। अभी तो टायर हमारा ये आराम से अभी क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। इस चेन को हम यहाँ से उतार देंगे। चेन को हम क्या करेंगे, यहाँ से अभी साइड उतार देंगे। ठीक है, अभी अलग हो गया हमारा टायर। टायर को अभी देखो जो है टायर का एक चीज़ और बच गया है, ये नट बच गया है खोलने के लिए, तो उस नट को हम और खोल देंगे अभी। ठीक है, इस नट को खोल देंगे, जो नट है नीचे वाला साथ में ये नट है, तो क्या होगा, टायर हमारा बाहर आ जाएगा। ठीक है, तो अभी हम नट इसका ओपन कर देते हैं हमारा। ठीक है, खोल दिया अभी मैंने, इसको हम ओपन कर लेंगे यहाँ से। ये नट ये आ गया हमारे पास, ओपन कर दिया इसको हमने। ठीक है, यहाँ से अभी क्या खुल गया पूरा। ठीक है, अब ये अलग हो गया यहाँ से। अब क्या करना, हमने इस टायर को बाहर खींच देना है। ठीक है, तो टायर हो गया हमारा अलग अब। ठीक है, और ये बाइक का देखते हैं हम, ये टायर हो गया अलग। देखो अभी यहाँ पर ये इसके रबड़ होती है इसके अंदर। ठीक है, तो ये भी घिस गई हैं इसकी, लग रहा है मुझे। अब ये भी चेंज करने को हो गए हैं, नया डालना पड़ेगा बाद में, क्योंकि देखो रगड़ लगना शुरू हो गई है इसके ऊपर। देखो ये देखो। ठीक है, तो रबड़ भी शायद आई थिंक चेंज करनी पड़ेगी बाद में फिर से। ठीक है, और देखो जो शोरूम होता है ना, शोरूम पे सारी चीज़ें आप चेक नहीं करते हैं लोग। ठीक है ना, शोरूम पे नहीं सारी चीज़ें चेक होती हैं। ठीक है, और जो पूरा इसके अंदर ये है, ये इसके पूरा ब्रेक शूज़ देख सकते हैं आप, इसके कितने गंदगी निकल रही है। अभी इसको पूरा साफ़ करूँगा, ब्रेक शूज़ को भी इसके। ठीक है, फिर दिखाता हूँ अभी आपको।
ये हमारा टायर अलग हो गया, मडगार्ड अलग हो गया, और ये बाइक का ढांचा बचा भी हमारी का। ठीक है, अभी हम करेंगे चेन को ठीक अपनी इसकी। ठीक है, ये आप देख सकते हैं इसका, ये इसका चेन पीछे वाले का हब है। ठीक है, ये हब निकल रहा है। हमने इस सेट को अलग कर दिया अभी इधर। ठीक है, और अब हम इसको ओपन करेंगे। यहाँ पर चेन हमारी अब यहाँ से हमने यहाँ खाली कर दिया है। ठीक है, अब इस चेन को हम खोल लेंगे। ठीक है, इसको इस चेन का जो खुला जाएगा, इस टूल के हेल्प से खुला जाएगा। ये टूल मैंने आपको दिखाया था, अब इस टूल की हेल्प से हम खोल लेंगे इस चेन को। ठीक है, तो गाइज़ आपने ऐसे देखो, ऐसे लगा देना है इसको, चेन में ऐसे फंसा देना है। देखो यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर फंसाने के बाद क्या होगा, ये जो है इस हैंडल को अपने घुमाना है, और क्या है देखो बाहर निकल आएगी। उसके बाद जो है इसकी पिन होती है ना, वो पिन बाहर निकल आएगी। तो गाइज़ आप दिखाता हूँ आपको, देखो ऐसे लगा दिया है इसको। अब यहाँ से क्या है देखो, हम इसको घुमाता रहूँगा, मैं यहाँ से इसको घुमाता रहूँगा, वो जो है बाहर आ जाएगी पूरी। फिर इसकी पिन जो लगी हुई थी चेन की, वो बाहर आ जाएगी। ये देखो गाइस, ये देखो गाइस, पिन बाहर आ गई। ठीक है, ये देखो आपके सामने पिन मैंने निकाल दी इसकी। उसके बाद फिर मैं यहाँ से वापस करूँगा और इसको अभी ओपन कर दूँगा। इसको मैं वापस घुमा दूँगा, वापस खोल दूँगा। ठीक है, ये देखो अब इसको पूरे खोल लूँगा वापस। ठीक है, बहुत अच्छा टूल है, तो आप इसको ऑनलाइन मंगा सकते हो, ऑर्डर कर सकते हो। आपके लिए फेवरेट वो रहेगा, अच्छा रहेगा। उसके बाद मैं इसको आप यहाँ से, ठीक है, ये देखो ये ओपन कर दिया मैंने। सेम इसी तरह इसको लगाने के लिए भी इसको सेम ऐसे यूज़ करूँगा। अभी देखो चेन कितनी आसानी से खुल जाती है। देखो चेन मैंने यहाँ से अलग कर दिया अभी। ठीक है, ये चेन अलग हो गई अभी यहाँ से, और मैं इस चेन को अभी यहाँ से खींच रखूँगा, और इसको मैं अब क्या करूँगा, धुलाई। ठीक है, बस चेन, इस चेन में जो है आवाज़ आती है कि नहीं आती थोड़ी बहुत। ठीक है, अब इसको हम उल्टा सेट करेंगे यहाँ पर और इसको लगा देंगे। ठीक है, कर दिया अभी हमने साफ, ये देख सकते हैं आप। अब इसको लगाएंगे वापस हम वहीं पर ही जहाँ से हमने इसको निकाला था। ठीक है, वहीं वैसे ही लगा देंगे जैसे हमने जिस हिसाब से निकाला उसी टाइम से लगा देंगे उसी। ठीक है, चेन कर दिया हमने साफ है, देख सकते हैं आप। ये क्लीन कर दिया चेन को, अभी लगाएंगे वापस इस बाइक के अंदर यहीं पर ही। देखते हैं फिर आवाज़ में फ़र्क पड़ता है क्या। अब हमने कर लिया चेन सेट, वापस लगा दिया टायर वापस हमने बाइक के ऊपर। ठीक है ना, ये देख सकते हैं। तो ये देखो हमने इसको पूरा क्लीन करके मैंने इस पूरे चेन को दोबारा से उल्टी साइड से इसको उल्टा करके फिटिंग किया जैसे मैंने को बताया। ठीक है, अब इसको टायर को मैंने लगा दिया वापस, और अभी हम यहाँ से फिटिंग करेंगे पूरी वापस। ठीक है, तो ठीक है देखते हैं। और आई होप टायर भी चलने के लिए चुके हैं धीरे धीरे, लेकिन ग्रिप बाकी है टायरों में, अभी चेंज नहीं करेंगे इसको, दोनों एक साथ ही चलेंगे बाद में। ठीक है, तो आप भी ऐसे ही अपनी बाइक की जो है घर बैठे बैठे जो है सर्विस कर सको। तो चेन की देखेंगे आवाज़ बंद होगी कि नहीं है, अभी देखते हैं आगे वीडियो हो चुका है। वो चेन वापस लगा दिया, कवर चा दिया वापस, जैसे आपने खोला था वैसे ही हमने इसको वापस लगा दिया पूरी चेन को। ठीक है, अब टेस्ट करेंगे इसका कि आवाज़ आ रही है इसके अंदर की नहीं आ रही है, आवाज़ ख़त्म हुई है। अगर इसमें चेन में आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब हमें पूरा चेन को चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि हमने पूरा इसको इसमें सब कुछ जो है इसको चेक करके दे लिया है, क्योंकि इसका जो क्रैंक है छोटे वाला, आई होप नहीं होगा चेंज, तो क्रैंक को छोटा क्रैंक जो आगे वाला फ्रंट क्रैंक है उसको चेंज करके देखेंगे क्योंकि चेंज करने से अगर हम होते नहीं, एक एक चीज़ हम चेंज करके देखेंगे, वन बाई वन स्टेप करके मेरी वीडियो आगे मिलती रहेंगी आपको। तो सारी चीज़ों को मैं वीडियो बनाता रहता हूँ, चाहे स्कैम से रिलेटेड हो, चाहे वो कुछ रिपेयरिंग से रिलेटेड हो, या फिर वो बाइक से रिलेटेड हो, या ब्लॉग हो कोई, तो वीडियो को ज़्यादा लाइक कर दें, शेयर कर दें लोगों के साथ। और ये देखो टूल पूरा बिखरा पड़ा है इधर और उधर, अपना सा टूल बिखरा पड़ा है, और ये हमने जो सफाई किया पूरा इधर, ये देखो गंदा हो चुका है नीचे पूरी तरह। और हमने जो चीज़ों का इस्तेमाल किया यहाँ पर वो सारी चीज़ें आपके सामने हैं। तो अभी हमने इसको कर दिया पैक पूरा, अभी करेंगे हम इसको स्टार्ट और देखते हैं इसकी आवाज़ को, कैसी आवाज़ आ रही है। ठीक है, चलो चेक करते हैं अभी। तो गाइस बाइक हो चुकी है स्टार्ट, अभी हम इसमें गियर डाल के देखते हैं। अभी शायद मैक्सिमम आवाज़ नहीं आ रही खटखट की जो पहले आ रही थी, तो पहले काफ़ी आवाज़ आ रही थी, अभी कोई आवाज़ मुझे लग नहीं रही है वैसे अभी फ़िलहाल। और आइए इसको चला के देखूँगा, अगर आवाज़ आ रही है कटकी तो चेक करेंगे एक बार, क्योंकि हो सकता है ये आ भी सकती है। ठीक है, अब इसको चेक करें, मुझे तो नहीं लगता कोई आवाज़ है अभी, क्योंकि मैंने चेन को उल्टा कर दिया। अभी देखते हैं चेन उल्टा करने के बाद भी आवाज़ करती है कि नहीं करती है, तो वो चेक बाद में पता लगेगा जब मैं इसको चलाऊँगा थोड़ा। ठीक है, राइड करूँगा,
उसके बाद मैं आपको बताऊँगी आवाज़ आ रही है बाइक के अंदर की नहीं आ रही। ठीक है, ये बिल्कुल सॉल्व हो गया प्रॉब्लम, मुझे लग रहा है जहाँ तक मेरा ख्याल है। ठीक है, आप भी ऐसा करके देख सकते हो। अगर आपकी चेन में भी ऐसी प्रॉब्लम है तो चेन को उल्टा कीजिए और उसको उल्टी तरफ से कड़ी लगा के उसको पैक कर दीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दे, शेयर कर दे और अपने दोस्तों का जो इसको कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।